नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आई अमर सिंह। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं बिल्ड स्किल के ड्रिल मशीन की। जैसा कि आप देख सकते हैं पूरा पैकेज मैंने मंगाया है और ये फ्लिपकार्ट की तरफ से आया है और यहाँ टेपिंग वगैरह फ्लिपकार्ट एक्सप्लोरर प्लस की गई है। तो बिना समय गवाए चलिए इसे खोल लेते हैं। बॉक्स की पैकेजिंग अच्छे से की गई है, बिल्कुल भी ये हिले डुलेगा नहीं। और आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन। इसे बाहर निकाल लेते हैं। इसका वेट काफ़ी हद तक भारी है और इसमें आपको एक बिल मिल जाता है और बिल में मैं आपको बता दूंगा कितना प्राइस है इसका। इसे हम साइड में रख देते हैं और इसके अलावा बॉक्स में हमें कुछ भी नहीं मिलता है, तो इसे हटा के रखते हैं साइड में। जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है इलेक्ट्रिक ड्रिल और लिखा है आइडिया फॉर होम और BED मॉडल नंबर लिखा हुआ है इसका। और ये बिल्ड स्किल कंपनी की है और इसके चक साइज़ की बात करी जाए तो 10 mm की है और पावर की बात करी जाए तो 300 वॉट। और यहाँ देख सकते हैं आपको लिखा हुआ है सेमी मेटल बॉडी, कंटिन्यूस ड्रिल बटन, इन डेप्थ मैनुअल और यहाँ पे कुछ स्पेक्स आपको मिल जाते हैं। तो मैं स्पेक्स आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि यहाँ के आप देख सकते हैं लिखा है आइटम नेम ड्रिल मशीन और यहाँ प्राइसिंग की बात करिए 1399 की है। लेकिन ये जो इसका प्राइस है मैंने इसे सेल में ख़रीदा था तो मुझे ये 700 रुपये की पड़ गई है और इसका रेगुलर प्राइस भी इतने पे ही रहता है। और दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा कि मैं जो इसमें कलर दिखाऊंगा वही कलर आप लीजिएगा। ऐसा है कि ये वाला जो कलर है वो सस्ता मिल जाता है और मैंने ये सेल में भी नोटिस करा था कि ये कलर सस्ता मिल रहा है। और यहाँ आप देख सकते हैं पूरा कलर यहाँ पे लिखा है ग्रीन और मॉडल नंबर ये मेंशन किया गया है। और मंथ की बात करी जाए तो यहाँ लिखा है 6 मंथ वारंटी और नीचे देखें तो बिल्ड स्किल का लोगो मिल जाता है। दोस्तों साइड में आप कुछ स्पेक्स देख सकते हैं, यहाँ लिखा है बिल्ड स्किल, रिसाइक्लेबल बॉक्स और यहाँ लिखा है वही इलेक्ट्रिक ड्रिल आइडियल फॉर होम यूज़ और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई हैं। ऊपर की बात करी जाए तो ऊपर आपको कुछ चीज़ डिटेल यहाँ पे मिलती है। और अगर पीछे बात करी जाए तो ये इसका फ्रंट साइड है और ये इसका पीछे का साइड है। दोनों में एक ही जैसी चीज़ें हैं और इधर साइड में भी कुछ चीज़ें लिखी गई हैं। यहाँ देखिए लिखा है रीड द इंस्ट्रक्शन मैनुअल एंड यूज़ हियरिंग प्रोटेक्टर, यूज़ सेफ्टी ग्लव्स और यहाँ पे ब्रांड वगैरह लिखा है और यहाँ पे वोल्टेज वगैरह की पावर कुछ मेंशन की गई है। तो चलिए बिना समय गवाए इसे खोलते हैं और आपको यहाँ से खोलना है इसे। जैसे ही आप इसे खोल लेंगे आपको देखिए पूरा पैकेट मिलता है और प्रॉपर पैकेजिंग की गई है, केसिंग। और ये क्या, ये हमें एक पूरा मैनुअल मिल जाता है एक प्रकार का बिल्ड स्किल की तरफ से, जनरल सिक्योरिटी वारंटी। और आप देख सकते हैं ये अपना है और ये भी प्रिंट करा हुआ है, इसे हम साइड में रख देते हैं। और ये है हमारी ड्रिल मशीन जो कि मेन कंटेंट है और ये काफ़ी हद तक भारी भी है। और देखिए इसे हमने बाहर निकाल लिया है। और अगली चीज़ है ये जो चक होता है इसको हमें लगाना होता है। इसको यहीं पे ड्रिल मशीन लगती है और यहाँ पे ऊपर सारे नट्स लग जाते हैं। और मैंने नट भी ऑर्डर कर दिए हैं जो कि बॉश कंपनी के हैं, मैंने उन्हें मंगा लिया है। जैसे ही वो आएंगे उनकी भी अनबॉक्सिंग करके आपको दिखा दूँगा। आपको पहला कंटेंट ये मिलता है बॉक्स के अंदर, दूसरा ये मिलता है और तीसरा हमें कुछ चीज़ें दी गई हैं जो कि हमारे ये स्प्रिंग। और ये दोस्तों ये अंदर मोटराइज स्प्रिंग होते हैं, इनका काम सिर्फ मोटर के लिए होता है जैसे कि आपने देखा होगा। ये देखिए अगर ये कभी ख़राब हो जाते तो आप इन्हें दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको रख दिया साइड में। बॉक्स में हमें से ये 3 चीज़ें मिल जाती हैं जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं। एक आपको ये मिलता है, एक ड्रिल मशीन मिलती है और एक ये मिल जाता है। तो 3 कंटेंट है जो टोटल आपको बॉक्स के अंदर मिल जाते हैं। तो चलिए इसे पॉली रैप में से निकाल लेते हैं। और कलर आप देख सकते हैं ग्रीन कलर का है। और आपको एक और चीज़ मिलती है जो कि है नट टाइट करने वाला ये चक। और आपको इसे यहाँ लगाना होता है जिसको आप ऐसे घुमा घुमा करके टाइट कर सकते हैं। तो मैं आपको भी नट लगा के दिखा दूँ। तो दोस्तों आपको ये हिस्सा दिख रहा होगा, आपको इसको इसमें अटैच करना होता है और आपको इसको ऐसे घुमाना है। और ये पूरा जब एक बार टाइट हो जाएगा तो देखिए इसके अंदर से आवाज़ आएगी। और यहाँ देखिए यहाँ पे लिखा है डिवाइन पावर और यहाँ आपको एक स्विच मिलता है और यहाँ पे इसे रनिंग वाला स्विच है, इसको आप दबा के रखेंगे तो ड्रिल मशीन चलती रहेगी काफ़ी देर तक। और यहाँ देखिए बिल्ड स्किल पूरी मेंशन की गई डिटेल। और वायर लगभग आपको 1 मीटर मिल जाता है पूरा। वायर की क्वालिटी भी अच्छी है और आपको ये जो केसिंग है ये भी प्रॉपर मिलती है और ये अच्छी है, काफ़ी हार्ड है, ये जल्दी ख़राब नहीं होने वाली है। अगर आप इसे अगर आपको वायर लंबा करना है फिर तो आपको इसे यहाँ से कट करके या फिर आप यहाँ पे एक हुक आता है उसे अटैच करके इसे लंबा कर सकते हैं। तो अभी दोस्तों मेरे पास जो अटैचमेंट है इसके साथ का जो ड्रिल मशीन में लगता है वो नहीं आया है। जैसे ही वो आएगा मैं उसके साथ साथ आपको उसकी भी अनबॉक्सिंग करके दिखा दूंगा। और आपको इसी के अंदर इसको देखिए इसको ऐसे अटैच करना होता है और ये दिखाता हूँ मैं आपको। ये जो एरिया है आपको इसको ऐसे अटैच करना होता है और घुमा देना होता है। तो इससे क्या होगा, आपका स्क्रू जो है मेन टाइट हो जाता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ज़रा सा खुल रहा है और मैं इसको आगे घुमाता हूँ तो ये और खुल जाएगा। ये देखिए इसका साइज़ इंक्रीज़ हो रहा है। आपका जो मेन अटैचमेंट है वो यहीं लगता है जिससे ड्रिलिंग होती है और आपको इसको लगा करके ऐसे घुमाना है। और ये जो होल्स दे रखे हैं आपको इसके अंदर इसको फंसाना है यूँ करके और इसे घुमा देना है।
और ये देखिए पूरा हिस्सा हमारा खुल गया है। और जब आपको इसे टाइट करना हो तो आपको इसे इसमें फंसाना है और इधर घुमाना है राइट डायरेक्शन में, जो कि है हमारी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ये देखिए ये हमारी क्लॉकवाइज है और ये इधर साइड से एंटी क्लॉकवाइज है। तो आप जब इसे घुमा देंगे तो ये पूरा पूरा टाइट हो जाएगा। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना मत भूलिएगा। तो तब तक के लिए गुड बाय और मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में।